हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में मैं पंजाब की मिट्टी का क्रंच करूँगी और ये है खाड़ी, वाइट खाड़ी है, आप लोगों को पता होगा। और इसका टेस्ट पता है क्या है? बहुत चिकना होता है, ये माउथ में जाते ही घुल जाता है और क्रंच तो अच्छा देता है लेकिन एकदम क्रीमी हो जाता है, क्रीमी लाइक कैसे मैं बताऊँ। अगर पाउडर आप मुंह में डाल लोगे तो कितना क्रीमी होता है, इतना सॉफ्ट ये होता है ना। तो ठीक है, इसको पहले लेती हूँ। चिपक जाता है ये क्रंच, तो इसका सुपर रहता है। ये पता है कैसा होता है? दूध का पाउडर होता है ना, आप उसको मुंह में लोगे तो कैसा आता है? एकदम मुझे नहीं पता इसका क्या होता है, हालांकि मुंह में जाने के बाद ऐसा कुछ नहीं लगता है। कितने लोग कहते हैं पुतैया करते हैं इससे या क्या करते हैं, आई डोंट नो, मगर इसका टेस्ट अच्छा लग रहा है। अब पंजाब की मिट्टी का क्रंच करती हूँ, देखते हैं। आज मैं सारे सैंपल का ही क्रंच कर रही हूँ क्योंकि मैंने जब सैंपल ली थी तो मैंने सी कैसा है, एकदम ऑरेंज कलर का, देखते हैं। यार मस्त है। ये बनता किस चीज़ का? ये सैंपल था मगर मुझे मज़ा नहीं आया। लाइक माउथ में जाने के बाद क्रंच हुआ, ठीक सारा पाउडर बन गया। अब वो पाउडर ऐसा बना सूखा सूखा सा कि वो खाने में मज़ा नहीं आया। ये सैंपल पैक है, लेकिन जो मेरे पास है पंजाब की मिट्टी, वो तो अलग सा ही टेस्ट देता है। टेस्ट भी अच्छा देता है और फिर ऐसा नहीं होता जैसे ये मैंने बाहर निकाल लिया मैंने माउथ से, मतलब इसको मैंने, मेरे मुंह में गीला भी नहीं हुआ, मैंने ऐसे पाउडर से ही बाहर निकाल लिया। मन नहीं किया इसको च्यू करने का। तो अभी मैंने ये एक्चुअली सारे सैंपल मैंने रखे ही थे और मैं सोची कि अब एक एक बार क्रंच इसका करके ख़त्म ही कर दूँ, क्या फ़ायदा रख के। ये है वनीला क्ले, वाइट वाइट सा दिख रहा है, वाइट नहीं, कैसा बताऊँ, जैसे राख होता ना वैसा। हालांकि मैं इनका क्रंच करके आपको रिव्यू दे चुकी हूँ बहुत पहले ही। कहते हैं ना हर बार टेस्ट चेंज होता रहता है, तो देखते हैं लास्ट टाइम कैसा था मेरा टेस्ट अभी का। ठीक है, ये है वनीला क्ले। एक्चुअली मैं ज़्यादा ये नकुमट रखती नहीं हूँ, मेरे पास सिर्फ हाफ रोस्टेड नकुमट अभी प्रेजेंट है। पिंक नकुमट ख़त्म हो गया है और बाकी कोई नकुमट मंगाने का मेरा कोई इरादा नहीं है क्योंकि वही वैसे भी हार्मफुल होता है। तो अभी हाफ रोस्टेड है, किसी को चाहिए होगा तो बताइएगा। और बाकी अगर मेरे को ऑर्डर आता है किसी ऐसे नकुमट का कि जो उनका डेली का है, उनका फेवरेट है, ऑल टाइम लेंगे, तो मैं मंगा सकती हूँ। क्रंच सुपर।
टेस्ट भी ठीक है, नॉट बैड। लेकिन इतना भी अच्छा नहीं है कि मैं इसको मंगाऊँ। लास्ट में ना कड़वा कड़वा सा लग रहा है, तीखा तीखा टाइप का। ठीक है, वनीला फ्लेक खाने के बाद लास्ट में ना थोड़ा कड़वा कड़वा सा टेस्ट आ रहा है। बाकी मेरे पास जो भी था मैंने आपको दिखाई दिया। थोड़ा सा पिंक इसलिए खा लेती हूँ। ये है पिंक नकुमट। इसका नाम पिंक क्यों रखा समझ में नहीं आता। ये पिंक कहीं से लगता भी नहीं है और इसको पिंक बोला गया है, लेकिन टेस्ट तो इसका सबसे अलग है, मतलब सुपर टेस्ट। खाती हूँ मैं इसका। बहुत अच्छा, बहुत बहुत बहुत। मैं मंगाऊंगी इसको, मेरा ख़त्म हो रखा है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको फुल रोस्टेड और नॉन रोस्टेड का बताऊंगी टेस्ट कैसा लगता है। हालांकि मुझे दोनों ही नहीं पसंद है, लेकिन फिर भी मैं आपको रिव्यू दूंगी एक बार। क्योंकि मैंने बहुत स्टार्टिंग में एक वीडियो बनाए थे इस पर, लेकिन हमारे बहुत सारे नए सब्सक्राइबर जुड़े हैं, तो उनको मैं ये टेस्ट करके बताऊंगी फुल रोस्टेड और नॉन रोस्टेड नकुमट का क्या है। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।